बरगढ़ 30 पेटी कप सिरप जबत चढ़ाऊ करी जबत कला टाउन थाना पुलिस जबत कप सिरप आनुमानिक मूल्य 13 लाख टंका हेब धरा पड़ी 17 जन निशा बेपारी गोटे मैक्स पिकअप गोटे कार एवं गोटे बाइक को जबत करिछि पुलिस। बड़ खबर आसुछि बरगढ़ 30 पेटी कप सिरप जबत करा जाइछि चढ़ाऊ करी जबत करिछि टाउन थाना पुलिस जबत कप सिरप आनुमानिक मूल्य पाखापाखि 13 लाख टंका हेब बोली कहा जाउछि। धरा पड़िले 17 जन निशा बेपारी गोटे मैक्स पिकअप गोटे कार एवं गोटे बाइक जबत करिछि पुलिस। 17 जन को एवं जाए अरेस्ट करी ये आउ भी बहुत गुड़े केस भी 1750 सीज हो बाकी जिनस भी सीज ये आमर भेडेन रोड जो केनाल रास्ता अच्छी से रास्तार जाऊे से गाड़ी सीट गोटे साइड रू आसूला से टाइम आमर इंटरसेप्ट कर कोलकाता आसी जमी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन चली आम इन्वेस्टिगेशन करुँची या पचर जेठी सप्लाई होती भी धरा जीव। ब्योमकेश बरगढ़ आम सहित लाइव रे जोड़े जाइछंती। ब्योमकेश 17 जन निशा बेपारी को वर्तमान समय धरा जाइछि 30 पेटी कप सिरप जबत करा जाइछि। बरगढ़ बारंबार एभली घटना सामना को आसुछि एथिरु गोटे कथा स्पष्ट होउछि जे गोटे बड़ रैकेट एथिपाई काम करुछि। पुलिस वर्तमान समय किभली भाबरे ब्लूप्रिंट प्रस्तुत करुछि ए रैकेट पाखरे पहुंचीबा पाई। अपन देखो नलिनी निश्चित भाव में आम कहीपर ये आपन को दृश्य प्रथम देखापी चाहिए बर्तमान जो 17 जन मुदाला रही को कोर्ट फॉरवर्ड करने व्यवस्था कराई बस रे से जी बर्तमान कोर्ट को एवं आपड़ देखिपे ये दृश्य जे ए बस रे जो रही बर्तमान ए बॉक्स गुड़ी को आप देखिपे ए बॉक्स रे सीधा सड़क जो रही जो अभियुक्त मान रही से अभियुक्त मान को ए बस रे ही चालान करा जीवो कोर्ट को एवं कोर्ट फॉरवर्ड हला परे आप देखिपे कोर्ट फॉरवर्ड हला परे जहाँ से दंड मिलवा कथा मिल किंतु ये बॉक्स गुड़िक रही पैकिंग करा जाइछि एवं सबुथिरे निशा कप सिरप गुड़िक सब रखा जाइछि ये जो कार आपन को देखापी चाहिए जो दर्शक रही समस्ते निश्चित भाव में जानीपर जे प्रकृत में ये जो मैक्स पिकअप रही ए लिखाई महाकाल ये महाकाल मैक्स पिकअप एवं आउ गोटे रही मोटरसाइकिल एवं आउ गोटे कार रही कार रे जो रही 17 जन चालान करथुआ बेले भेडेन रास्ता रे एमान को पुलिस काबू करिछि एवं जो हिसाब रे आपण कहउतिले ब्लू प्रिंट कथा ताले बरगढ़ जिल्ला रे जेतु निशा कारोबार दिन को दिन बढ़ी चली एवं जो पड़ोसी राज्य रही छत्तीसगढ़ ठारू माल आसूला जो कप सिरप कप सिरप हो बा विभिन्न निशा जिनस सामग्री एठिक बरगढ़ को आसूला एवं ता सहित जो कथा कहबा ताले कलकत्ता ये निशा सिरप गुड़िक आसीथिबा जहाँ पुलिस सूचना देछि एवं मोटामोटी भाव कहीपर जे बरगढ़ रे निशा कारोबार दिन को दिन बढ़ी चली ब्लू प्रिंट कथा जो कहते बरगढ़ एसपी एक स्वतंत्र स्क्वाड गठन करछन्ते एवं जो हिसाब रे विभिन्न जो सहर विभिन्न गली कंदी रही सबू जगह से छानबीन करछन्ते एवं जो हिसाब रे से हमको सूचना दौले 800 केजी रू अधिक गंजेई जबत कराई मद जबत कराई देशी मद जबत कराई रंधा मद जबत कराई वर्षे भितर एवं ता सहित जदि कहबा 1800 रु ऊर्ध्व कप सिरप बोतल धरपगड़ बर्तमान समय पुलिस तो आरंभ करुच्ची किंतु गुरुत्वपूर्ण कथा होची एही घटना रे पाखापाखि 17 जन निशा बेपारी को गिरफ्त करा जिछि। ये समस्ते कण बरगढ़र ना राज्यर आउ केउ अंचलर सेमानक बाबद रे किछि भी सूचना मिलुछि कि देखो जो 17 जन व्यापारी रही से 17 जन व्यापारी समस्ते बरगढ़ जिलार एवं बरगढ़ रु कलकाता को इमानकर लिंक केमिति रहिला ताकू नेकरी बर्तमान पुलिस खोलताड़ करुच्ची एवं अन्य पक्षे जदि कहबा ताले बरगढ़ विभिन्न सहर रे एमाने ए निशा जिनस को व्यवसाय करुचंती बा एमाने निशा माफिया साजिचंती ताकर जो डॉन रहिचंती डॉन बा जे रहिची मुख्य आसामी ता पाखकू बर्तमान पुलिस पहुंची पार नै तेणु करी पुलिस बर्तमान ये जो 17 जन को गिरफ्त कर उगाड़ी चेष्टा कर किए हूँ यार किंगपिन एवं किए हूँ मास्टर माइंड एवं कौटू जो निशा जो जिनस रही निशा सिरप गुड़िक तैयारी ओरिजिनल ना डुप्लिकेट या तनाघना वर्तमान समय तदंतर आवश्यकता रहुछि एवं ए रैकेट पछरे आउ केउ माने रहिछंती समानक पाखरे पुलिस केते शीघ्र पहुंचुछि से ऊपर नजर हेबो। बहुत बहुत धन्यवाद ब्योमकेश तमाम सूचना पाई।